यह गाय सारा दिन अपने और परिवार के लिए भीख मांगती है। एक दिन गाय सड़क पर भीख मांग रही थी और फिर एक आदमी ने गाय को डांटा और उसे वहाँ से भगा दिया। गाय एक किसान के खेत में जाती है और मजदूर के रूप में काम करना शुरू करती है। वह पूरे दिन खेत जोतती है। एक दिन जब गाय हल चला रही थी, उसे सोने का खजाना मिला, जिसे वह शहर ले जाकर बेच देती है। गाय को बहुत पैसे मिलते हैं। उसे एक सुंदर और बड़ा घर मिलता है। क्या आपने इस गाय को लाइक नहीं किया?